अगर ये तूफान आपके शहर में आ जाए तो घर की छत उड़ जाएगी और आप भी। जो धरती पर अब तक का सबसे तेज तूफान था हरिकेन पैट्रिशिया 2015। इसकी हवा की रफ्तार थी 345 गोली में सौशर, यानी बोइंग से भी तेज। पैट्रिशिया सिर्फ 24 घंटे में सुपर हरिकेन बन गया था। फास्टेस्ट इंटेंसिफाइंग स्टॉर्म इन हिस्ट्री। इस तूफान में पेड़, इमारतें, यहां तक कि पूरे गांव उड़ गए थे। क्लाइमेट चेंज की वजह से ऐसे तूफान अब हर साल और खतरनाक हो रहे हैं। हरिकेन्स ओशन की गर्मी से एनर्जी लेते हैं। ग्लोबल वार्मिंग उन्हें और ज्यादा पावर देता है। पैट्रिशिया इसकी सबसे डरावनी एग्जाम्पल है। क्या आप इस तूफान में सरवाइव कर पाते? कमेंट करो और अर्थ के खतरनाक राक्षसों के लिए सब्सक्राइब जरूर करो।